कुत्ते की मौत के बाद अनुष्का शर्मा ने उठाई ये मांग, चाहती हैं पशु क्रूरता अधिनियम में बदलाव। बीते दिनों बॉलीवुड अभिनेत्री अनुष्का शर्मा का गुस्सा एक कुत्ते की बेरहमी से पिटाई के बाद फूटा था। अस्पताल में लंबे संघर्ष के बाद अब अनुष्का ने सोशल मीडिया पर कुत्ते की पिटाई करने वाले शख्स को जमकर लताड़ लगाई। इस बीच अब उन्होंने सरकार से जानवरों के साथ क्रूरता अधिनियम 1960 में बदलाव करने की मांग की है। जानवरों की अधिकारों की वकालत करने वाली अनुष्का शर्मा ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर की है। इस पोस्ट के जरिए उन्होंने सरकार से पशु क्रूरता अधिनियम 1960 को जल्द बदलाव करने की बात कही है। उन्होंने अपनी इंस्टा स्टोरी में लिखा कि केवल लकी, मरने वाला डॉगी ही नहीं है जो अमानवीय घटना का शिकार हुआ है। अनुष्का शर्मा ने आगे लिखा, हमारे देश में कुत्तों से जुड़े ऐसी कई मामले हैं जिन पर बेरहमी से हमला किया जाता है और मारा जाता है। इसलिए पशु क्रूरता अधिनियम 1960 में संशोधन करने की जरूरत है। हमें इस पर तुरंत ध्यान देने चाहिए और कुछ करना चाहिए। पशु क्रूरता के खिलाफ कड़े नियम बनाने की जरूरत है। आपको बता दें कि कुत्ते लकी की मौत पर अनुष्का शर्मा के अलावा बॉलीवुड के कई सितारों ने उनकी मौत पर सोशल मीडिया के जरिए गुस्सा जाहिर किया था। दरअसल कुत्ते सिर्फ भारी बारिश से बचने के लिए मुंबई के वर्ली इलाके के टर्क व्यू बिल्डिंग में आश्रय ढूंढने पहुंचा था। बिल्डिंग के चौकीदार ने इस बेजुबान को बेरहमी से पीट दिया, जिसके बाद कुत्ते की मौत हो गई। इस बात की जानकारी लोगों को तब हुई जब इस बेजुबान कुत्ते की बारिश में पड़े होने वाली तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई। इन तस्वीरों के वायरल होने के बाद बॉलीवुड एक्ट्रेस सोनम कपूर और अनुष्का शर्मा ने इस मामले की पूरी जानकारी अपने इंस्टाग्राम पर शेयर की। स्ट्रीट डॉग की तस्वीरें शेयर करते हुए सोनम कपूर और अनुष्का शर्मा ने उसे न्याय दिलाने की बात भी कही है।